Hello everyone. Do you think this is Oman? Yes, of course, this is Oman. Greenery, greenery. Welcome to our channel. मोती आज हम इस ब्लॉग में देखेंगे ईशान की फार्म हाउस विजिट। ईशान सकाळू सकाळू उठिକି ତୁ ଗାଡ଼ିରେ କୁଆଡ଼େ ଯାଉଛୁ? ପରିବା ଆଣିବାକୁ କୋଉଠି ଯାଉଛୁ? सिग्नल रेड कलर दिला रेड मीन्स देन एबे कोण असला एबे को कलर असला ग्रीन कलर मीन्स गो वी आर गोइंग कार्गो हमें जीवानी कार पे खाली जीव। चलिए देखते हैं ओमान के फार्म हाउस में क्या क्या सब्जी वगैरह मिलता है। लेट्स गो। आ गया हमारा नर्सरी। एक साइड में नर्सरी है, उसके अपोजिट साइड में फार्म हाउस है। आज हम देखेंगे फार्म हाउस। ईशान को बहुत मज़ा आ रहा है खुद बैगन तोड़ के लाने का। वो खुद तोड़ रहा है, वो बैग में रखता है। हाँ मज़ा आता है ना? हाँ बहुत मज़ा आता है। हाँ सच में? हाँ शक्ति सच में। हाँ इधर है मूली का पत्ता, मूली का प्लांट, फिर धनिया पत्ता। क्या? मुझे तो लगता था ये कद्दू का पेड़ है, पर ये कद्दू का प्लांट नहीं है, ये है लौकी का पेड़। मैं दिखाता हूँ। एक लौकी इधर है, ये देखिए लौकी। फिर देखते हैं ये भी कौन सा प्लांट है, मुझे पता नहीं। ऐसा ऐसा वो तोरडा बोलते हैं शायद। आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मुझे तो पता नहीं है क्या है। ये पता है मुझे, सजना का पत्ता है, वो सजना ड्रम स्टिक का पत्ता है। हमें इसको भी तोड़ के लाए हैं।
फिर देखते हैं इधर कितने प्रकार के साग है। ये है स्प्रिंग ओनियन, फिर धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता, ये मूली का पत्ता, ये लेटूस। और ये ओमानी लोग इसको सलाद में मिला के खाते हैं। ये कौन सा पता, मुझे पता नहीं, पर ओमानी लोग इसको सलाद में खाते हैं। ये सब धनिया पत्ता फ्रेश मिलता है, फिर मिंट लीव्स, और ये पुदीना पत्ता। गोभी भी मिलता है, पत्ता गोभी, फूल गोभी, और मूली, और ब्रिंजल भी मिलता है। हम तो ब्रिंजल बैगन तोड़ के लाए ना, वो इसलिए इधर नहीं लेते। ईशान बहुत खुश हो रही है, कितने दिन बाद बाहर आए ना, इसलिए मज़ा आता है उसको। हो गया हमारा आज का ब्लॉग। सब्जी खरीदना, देखिए हम कितने सब्जी खरीद के लेते हैं, फ्रेश फ्रेश। और ईशान भी बहुत एंजॉय की। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक यू, बाय बाय। I love you. स्टे सेफ, Take care. स्टे हेल्दी, Stay healthy. बाय बाय। Bye bye. सब्सक्राइब आवर चैनल। Stay out.